हेलो भाई लोग, ये है हीरो का ग्लैमर इंजन। ये कैसे उसका गियर चेंजर कैसे लगाएंगे हम आपको दिखा रहे हैं। इसको देख के आप लोग ऐसे ही फिट करेंगे, हो जाएगा। आपको टेंशन नहीं लगेगा और आपको तकलीफ भी नहीं होगा। छोटा पेचकस लेंगे, उसके चेंजर को ऐसे ही टेक के रखेंगे, गियर चेंजर को आराम से लगाएंगे। ऐसे ऐसे ही लगाएंगे, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लगेगा। ऐसे ही टेक्निक वीडियो देखने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, प्लीज़। लाइक